टेंशन लगते हैं ज़्यादा खुल रहा है, ये थोड़ा कम खुल रहा है, रिलैक्स, क्या लग रहा है, ठीक है, breathe in, breathe out, relax, ऐसे, breathe in, breathe out, आप बॉडी को कुछ शुरू करते हैं, देखिए, खुला, कितना खुला, रिलैक्स्ड है, पूरा, ये कहीं लग रहा है अभी भी? नहीं, हाँ, थोड़ा सा आपका ये को भी सेट कर देते हैं, जो easy, very good job, nice. खुल गया नींद भी एकदम नाइस, अब इधर की तरफ देखिए एक बार, इधर देखिए, वेरी गुड, सामने की तरफ देखिए, परफेक्ट। ये जो पेन आप यहाँ बता रहे थे कि है परफेक्ट, फुली रिलैक्स्ड है, डाउन, यहाँ पे कहीं पे पेन लग रहा है आपको? श्योर? यहाँ पे है, रिलैक्स। अब एक बार आप खड़े होंगे, इस यहाँ पे आइए, रिलैक्स, आप बॉडी को रिलैक्स पोजीशन में रखिएगा, मेरे हाथ के ऊपर हाथ रखना है आपको, जब मेरे हाथ के ऊपर हाथ रख लीजिए, बस रिलैक्स, पाँव को पीछे नहीं सरकाना, पूरी बॉडी मेरे ऊपर आ जाएगी, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, रिलैक्स, परफेक्ट, वेरी गुड, कैसा लग रहा है? रिलीज है पूरा, परफेक्ट, गुड जॉब।